15,000 रुपीज की प्राइस रेंज हमें बहुत सारे सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर ऑफर कर देती है, बट एट दिस पॉइंट आपको 2020 या 21 के आउटडेटेड रेफ्रिजरेटर नहीं खरीदने चाहिए। दैट्स व्हाई आई एम मेकिंग दिस वन। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ टॉप 5 बेस्ट रेफ्रिजरेटर जो कि आप 15,000 रुपीज की रेंज में खरीद सकते हैं इन 2022। बट दोस्तों, लिस्ट को शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने वाला हूँ जो कि आपको फ्रिज ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन खरीदने से पहले ध्यान में रखने हैं। सबसे पहले आपको एनर्जी रेटिंग्स के साथ साथ फ्रिज का एनुअल एनर्जी कंजप्शन भी पता होना चाहिए, ताकि आपको पता लगे कि आपका फ्रिज एक साल में आखिर कितने यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेगा। मेक श्योर आप वही रेफ्रिजरेटर खरीदे जो कि स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन क्लेम करता हो, क्योंकि स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन की मदद से बिजली की फ्लक्चुएशन के बाद भी आपकी फ्रिज की कंप्रेसर मोटर को नुकसान नहीं होगा। बट हाँ, अगर आपके एरिया में ज्यादा ही बार बार बिजली आती जाती रहती है, देन इवन आफ्टर आवर स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन फ्रिज आपको स्टेबलाइजर खरीदना ही चाहिए। एंड एट लास्ट आपको केवल उन्हीं रेफ्रिजरेटर्स को खरीदना चाहिए जिनमें आपको कम से कम 1 साल की वारंटी मिले फ्रिज पर, एंड कम से कम 10 साल की वारंटी आपको फ्रिज की कंप्रेसर मोटर पर मिलनी चाहिए। बट यू हैव नथिंग टू वरी अबाउट। इस लिस्ट में इंक्लूडेड सभी रेफ्रिजरेटर मैंने इन सभी बातों को ध्यान में रख के सिलेक्ट करे हैं। एंड सबसे पहले दोस्तों, लिस्ट में 5वें नंबर पे आता है हायर की तरफ से आने वाला सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर। एंड ये फ्रिज आपके लिए एक शानदार ऑप्शन बन सकता है अगर आपको बजट में ज्यादा लीटर्स कैपेसिटी वाला फ्रिज चाहिए तो। हायर के इस रेफ्रिजरेटर में आपको कंपैरेटिवली सबसे ज्यादा लीटर कैपेसिटी मिलती है। इस फ्रिज में आपको 220 लीटर्स की कैपेसिटी मिलेगी, आउट ऑफ विच 198 लीटर्स की आपको मिलेगी फ्रेश फूड कैपेसिटी एंड 22 लीटर्स का फ्रीजर इस फ्रिज में अवेलेबल है। टफ एंड ग्लास शेल्फ्स के साथ में ये फ्रिज आता है। साथ ही ये रेफ्रिजरेटर स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन भी क्लेम करता है, यानी अगर आपके एरिया में बिजली बहुत फ्लक्चुएट होती है देन तब भी एक लिमिट तक आपको इस रेफ्रिजरेटर के साथ में स्टेबलाइजर लगाने की जरूरत नहीं है। 3 स्टार्स की एनर्जी रेटिंग इस फ्रिज में आपको मिलेगी एंड कंपनी क्लेम्स दैट 168 यूनिट्स का एनुअल एनर्जी कंजप्शन इस फ्रिज से आपको मिलेगा। देखो, आइडियली बताऊं देन इस फ्रिज में कुछ भी स्पेशल नहीं है, आपको कोई भी यूनिक यूजफुल फीचर देखने को नहीं मिलता। दिस वन इज अ सिंपल एंड सॉर्टेड सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर। इस रेफ्रिजरेटर की केवल एक ही खास बात है कि यह फ्रिज आपको दी बेस्ट इन सेगमेंट लीटर कैपेसिटी प्रोवाइड करता है। लिस्ट में इंक्लूडेड सभी रेफ्रिजरेटर्स की तरह 1 साल की वारंटी आपको मिलेगी इस फ्रिज पर एंड 10 साल की वारंटी कंप्रेसर पर अवेलेबल है। ओवरऑल अगर आपको 15,000 रुपए की रेंज में एक ज्यादा स्टोरेज वाला फ्रिज चाहिए देन हायर का ये रेफ्रिजरेटर आपके लिए एक शानदार ऑप्शन है। एग्जैक्टली 14,500 रुपीज का ये फ्रिज आपको अमेजोन पर मिल जाएगा। और हाँ दोस्तों, ये जितने भी रेफ्रिजरेटर मैं आपको बता रहा हूँ ना, इन सब की बेस्ट बाइंग लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक पर क्लिक करके इनमें से कोई सा भी रेफ्रिजरेटर आप सबसे कम दामों में अपना बना सकते हैं। लिस्ट में 4थे नंबर पे आता है वर्लपूल की तरफ से आने वाला 190 लीटर्स का रेफ्रिजरेटर, 4 स्टार्स की एनर्जी रेटिंग यह फ्रिज आपको ऑफर करता है एंड कंपनी क्लेम्स दैट 132 यूनिट्स का एनुअल एनर्जी कंजप्शन इस फ्रिज से आपको मिलेगा। 190 लीटर्स के इस फ्रिज में आपको 158 लीटर्स की मिलेगी फ्रेश फूड कैपेसिटी एंड यार काफी छोटा 14.3 लीटर्स का फ्रीजर इस फ्रिज में अवेलेबल है। वर्लपूल का ये फ्रिज इंटेलिजेंस इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ में आता है। साथ ही ये फ्रिज भी स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन क्लेम करता है। हनीकॉम्ब लॉक का फीचर इस फ्रिज में आपको मिलता है। हनीकॉम्ब फीचर ज्यादा कुछ नहीं, एक आउटर कवरिंग होती है जो कि आपके फ्रिज के वेजिटेबल बॉक्स के ऊपर होती है एंड हनीकॉम्ब लॉक फीचर की मदद से बिजली जाने के बाद भी एक डिसेंट लेवल तक का मॉइस्चर आपके फ्रिज के वेजिटेबल बॉक्स में बना रहता है। टफ एंड ग्लास शेल्फ्स इस फ्रिज में आपको मिलते हैं। बॉटल कैपेसिटी मुझे इस फ्रिज की काफी अच्छी लगी। 2 लीटर्स तक की बड़ी वाटर बॉटल्स इस फ्रिज में आप स्टोर कर सकते हैं। बाकी 1 साल की वारंटी आपको मिल जाती है प्रोडक्ट पर एंड 10 साल की वारंटी कंप्रेसर पर अवेलेबल है। ओवरऑल वर्लपूल का ये रेफ्रिजरेटर मुझे काफी अच्छा ऑप्शन लगा, बट फ्रीजर कैपेसिटी इस फ्रिज की वाकई में काफी कम है। सो अगर आपका फ्रीजर कैपेसिटी से ज्यादा कुछ मतलब नहीं है ना, देन तब आप ये फ्रिज प्रेफर कर सकते हैं। वर्लपूल का ये 190 लीटर्स का 4 स्टार रेफ्रिजरेटर आपको 15,000 रुपीज का अमेजोन पर मिल जाएगा। लिस्ट में 3रे नंबर पे आता है LG की तरफ से आने वाला सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर। इस फ्रिज में आपको 190 लीटर्स की कैपेसिटी मिलती है, आउट ऑफ विच 168 लीटर्स की आपको मिलेगी फ्रेश फूड कैपेसिटी एंड 22 लीटर्स का फ्रीजर इस फ्रिज में अवेलेबल है। ओवरऑल कम लीटर कैपेसिटी होने के बाद भी फ्रीजर कैपेसिटी आपको इस फ्रिज में अच्छी मिल जाती है। साथ ही 4 स्टार्स की एनर्जी रेटिंग इस फ्रिज में आपको मिलेगी एंड कंपनी क्लेम्स 131 यूनिट्स ऑफ एनुअल एनर्जी कंजप्शन। स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर की टेक्नोलॉजी LG का ये फ्रिज भी आपको ऑफर करता है। LG क्लेम्स दैट आइस मेकिंग में उनके रेफ्रिजरेटर सबसे फास्टेस्ट होते हैं एंड ये बात सही भी है। केवल 1 to 1.5 आवर में पानी से बर्फ ये फ्रिज बनाने में कैपेबल है। टफ एंड ग्लास शेल्फ्स इस फ्रिज में भी आपको मिलते हैं। एडिशनली एंटी बैक्टीरियल गैस्केट इज अवेलेबल जो कि आपके फ्रिज के कोनों में गंदगी जमने नहीं देगी। स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन ये फ्रिज भी क्लेम करता है। साथ ही 1 साल की वारंटी आपको मिलेगी प्रोडक्ट पर एंड 10 साल की वारंटी कंप्रेसर पर अवेलेबल है। द बेस्ट पार्ट अबाउट LG रेफ्रिजरेटर इज सर्विस। काफी अबंडेंस में LG के सर्विस सेंटर्स आपको इंडिया में मिल जाएंगे एंड डेफिनेटली फॉर परचेसिंग LG ब्रांड रेफ्रिजरेटर यू कैन चेक आउट दिस वन। 15,500 रुपीज का ये फ्रिज आपको अमेजोन पर मिल जाएगा।
दोस्तों लिस्ट में सेकंड नंबर पे आता है सैमसंग की तरफ से आने वाला एक बहुत ही शानदार सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर। इस फ्रिज में आपको 198 लीटर्स की कैपेसिटी मिलती है, आउट ऑफ विच 174 लीटर्स की आपको मिलेगी फ्रेश फूड कैपेसिटी एंड 24 लीटर्स का फ्रीजर इस फ्रिज में अवेलेबल है। फ्रीजर एंड फ्रेश फूड कैपेसिटी दोनों इस फ्रिज की काफी अच्छी है, साथ ही 4 स्टार्स की एनर्जी रेटिंग भी आपको मिल जाती है एंड कंपनी क्लेम्स 130 यूनिट्स ऑफ एनुअल एनर्जी कंजप्शन। टफ एंड ग्लास शेल्व्स इस फ्रिज में आपको मिल जाते हैं। सैमसंग का ये स्मार्ट इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर भी स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन क्लेम करता है, साथ ही ये फ्रिज काफी एफिशिएंट एंड फीचर रिच भी है। ये रेफ्रिजरेटर इन्वर्टर और सोलर एनर्जी पे भी चल सकता है। शानदार सेफ एंड क्लीन बैग सैमसंग के इस फ्रिज में आपको मिलती है। 15,000 रुपए की रेंज के जितने भी रेफ्रिजरेटर है ना, उन सब में आपको फ्रिज के पीछे तार वगैरह देखने को मिल जाते हैं, बट उन सबसे बेहतरीन सैमसंग के इस फ्रिज में आपको फ्रिज की बैक साइड को कवर करती हुई एल्यूमिनियम शीट देखने को मिल जाती है, विच लुक्स रियली गुड एंड साथ ही ये चीज काफी सेफ भी है। नॉट ओनली जस्ट दैट, ये फ्रिज बहुत ही मॉडर्न लुक्स के साथ में आता है। इवन आफ्टर बीइंग अ सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर, इस फ्रिज की फ्रंट साइड में आपको डिजिटल टच कूल पैनल देखने को मिल जाता है, जिसकी मदद से आप फ्रिज को बिना खोले उसका टेम्परेचर वगैरह चेंज कर सकते हैं। बाकी कूलिंग से रिलेटेड सभी फीचर्स आपको इस फ्रिज में मिल जाते हैं। सो यार ओवरऑल अगर आपको एक मॉडर्न लुक्स वाला सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर चाहिए जिसमें आपको अच्छी कूलिंग के साथ साथ ढेरों फीचर्स भी मिले, देन सैमसंग का ये सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर आप खरीद सकते हैं। दिस रेफ्रिजरेटर विल कॉस्ट यू 16,000 रुपीज। नाउ लिस्ट में नंबर 1 पे आता है गोदरेज की तरफ से आने वाला एक बहुत ही शानदार रेफ्रिजरेटर जो कि हर पर्सपेक्टिव में काफी वैल्यू ऑफर कर देता है। हालांकि लुक आपको इस रेफ्रिजरेटर में अच्छा नहीं मिलता, बट इन टर्म्स ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, इन टर्म्स ऑफ कूलिंग एंड इन टर्म्स ऑफ फीचर ये रेफ्रिजरेटर सबसे बेहतरीन है। गोदरेज के इस 190 लीटर के फ्रिज में आपको 5 स्टार्स की एनर्जी रेटिंग मिलती है एंड स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर टेक्नोलॉजी के साथ में ये फ्रिज आता है। 2.25 लीटर्स तक की वाटर बॉटल्स आप इस रेफ्रिजरेटर में स्टोर कर सकते हैं। साथ ही इस फ्रिज में आपको अच्छी खासी क्वालिटी के टफ एंड ग्लास शेल्व्स मिलते हैं जो कि 150 किलो तक की कैपेसिटी को झेल सकते हैं। वेजिटेबल गैस्केट भी आपको इस रेफ्रिजरेटर में हनीकॉम्ब टेक्नोलॉजी के साथ में मिलता है, जो कि आपके फ्रिज में सब्जियों को लॉन्ग टाइम तक स्टोर करने में काफी मदद करेगा। एंटीबैक्टीरियल गैस्केट के साथ में आने वाले इस रेफ्रिजरेटर में आपको एंटी ड्रिप चिलर की टेक्नोलॉजी भी मिलती है, जिसकी मदद से अगर आप चाहें तो विद इन 20 to 30 मिनट्स आप अपनी आइस ट्रे में बर्फ जमा सकते हैं। एनर्जी रेटिंग्स की बात करें तो 5 स्टार्स की एनर्जी रेटिंग आपको इस रेफ्रिजरेटर में मिलती है एंड कंपनी हैज क्लेम्ड दैट 104 यूनिट्स का एनुअल एनर्जी कंजप्शन आपको इस रेफ्रिजरेटर से मिलेगा। ये फ्रिज आपकी बिजली के बिल में बहुत ज्यादा कटौती करने वाला है, साथ ही कूलिंग भी इस फ्रिज में काफी अच्छी खासी है। सो ओवरऑल इफ यू वांट द बेस्ट रेफ्रिजरेटर अंडर 15,000, डेफिनेटली आप ये रेफ्रिजरेटर खरीद सकते हैं। 1 साल की वारंटी आपको मिलती है प्रोडक्ट पर और 10 साल की वारंटी आपको मिलेगी कंप्रेसर पर। और प्राइस की बात करें तो गोदरेज का ये 190 लीटर का 5 स्टार फ्रिज आपको 15,000 रुपए का अमेज़न पर मिल जाएगा। सो ये वो सभी बेहतरीन सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर ऑप्शन थे जो कि आप 15,000 रुपए की रेंज में खरीद सकते हैं। बट इफ यू वांट माय फाइनल रिकमेंडेशन कि आपको इनमें से कौन सा फ्रिज ही खरीदना चाहिए, देन इस सेगमेंट में मेरे पास आपके लिए 2 फाइनल ऑप्शंस है। अगर आपको एक फीचर रिच, अच्छी कूलिंग एंड डिसेंट एनर्जी रेटिंग्स वाला फ्रिज चाहिए, देन लिस्ट में नंबर 2 पे रैंक सैमसंग का 198 लीटर्स का 4 स्टार रेफ्रिजरेटर आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है। बट अगर आपको एक ऐसा फ्रिज चाहिए जिसमें आपका बिजली का बिल कम से कम आए, देन एट नंबर 1 गोदरेज का 190 लीटर्स का 5 स्टार रेफ्रिजरेटर आपको खरीदना चाहिए। बाकी आप लिस्ट में से कोई सा भी फ्रिज खरीद सकते हैं। इन सभी रेफ्रिजरेटर्स के फीचर्स, प्रोज एंड कॉन्स मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। बट आज की इस वीडियो के लिए इतना ही और मैं मिलूंगा आपको एक और नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में।